पॉस्चर का भी इशू है जी, posture। और लंबर साइड पे शदीद पेन है जो टांग में रेडिएट होता पेन है। है और वो मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता। मतलब मैं बहुत तकलीफ में आपके पास आई हूँ और मुझे रिकमेंड किया था, मेरी ही एक रिलेटिव हैं, उन्होंने रिकमेंड किया। ठीक है, शुरू करते हैं आपका सेशन। बिस्मिल्लाह। वेरिएबल तो है ना थोड़ा? ओके व्यूवर्स, ये जो गर्दन में आखिरी मोहरे हैं ना C6 और C7 लूज की, उनके लिए मैं ये प्लैंक पोजीशन में ट्विस्ट कर रहा हूँ। आपने सुनी होगी आवाज़। आप रिलैक्स हैं। ओके इस्मत फातिमा, कैसा रहा आपका सेशन? डॉक्टर साहब बहुत अच्छा रहा, मुझे बहुत सुकून मिल रहा है और मतलब पेन वगैरह जो मेरे हो रहे थे और जो हार्डनेस थी और जो पेन उतर रहा था मेरे लोअर बैक से, उसमें बहुत फर्क पड़ा है, बहुत सुकून मिल रहा है, बहुत अच्छा लग